ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਿੱਥੇ ਜੇ ਕੋਈ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨਹੀਂ ਬਿਜਲੀ ਨਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ ਤਾਂ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ ਅੱਛਾ ਆ ਤਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਵਕਤ ਲਿਆਓ ਦੀਵੇ ਬਾਲੋ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮਹਿੰਗਾਈ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਮਾੜਾ ਬੰਦਾ ਮਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਮੀਰ ਅਮੀਰ ਹੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਗਰੀਬ ਗਰੀਬ ਹੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬਾਜੀ ਕੋਈ ਨਗਰਾਨੀ ਨਗਰੂਨੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨਹੀਂ ਘਟੀ ਬਸ ਇੱਕ ਚੋਰ ਬਾਜ਼ਾਰੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਖਾ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਜੈਸਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜਿੰਨਿਆਂ ਵੀ ਹਕੂਮਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਦੇ ਰਹੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਨਿਊ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਨਿਆ ਬੰਦਾ ਆਤਾ ਉਹ ਉਸਕੋ ਸੈੱਟ ਹੋਣੇ ਮੇਂ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਨਾ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਆਇਆ ਤਾਂ ਨਾ ਕੀਤਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਆਇਆ ਤਾਂ ਨਾ ਕੀਤਾ ਬਲਾਵਲ ਆਇਆ ਸਾਡੇ ਪਹੁੰਚ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਹਿ ਕੋ ਨਹੀਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਕਰੀ ਉਹਨੇ ਚੀਨੀ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਆਟਾ ਕਰਾਂਗੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਚੀਨੀ 65 ਰੁਪਏ ਮਿਲਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਰੇ 85 ਰੁਪਏ 90 ਰੁਪਏ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਸਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਤੇ ਯਕੀਨ ਹੈ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਬਦੀਲੀ ਲਿਆ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਲਿਆਉਣਗੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹੈ ਇਹ ਦੁਆ ਕਰੋ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਵਾਸਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਸਤੇ ਚੰਗਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਬਚਾਏ ਯਾ ਵੇਖੋ ਨਾ 100 ਰੁਪਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਰੇਟ ਕਿਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਨੇ ਕੋਈ ਹੁਕਮਰਾਨ ਨਹੀਂ 100 ਰੁਪਏ ਦੁਆਣਾ ਬਸ सेहत इंसाफ कार्ड वाले तमाम अफराद भी दिल के अमराज का इलाज मुफ्त करवा सकते हैं इमरान इदरीस टीचिंग अस्पताल माशाल्लाह बड़े खुश लग रहे जोश के नाल हालात बेहतर ने रमजान अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की हुकूमत बेहतर हो गए भाई हुकूमत दा सानू किसे दा नहीं पता ये आवाम बेहतर है सब कुछ बेहतर है नहीं इमरान खान साहब ने कहे रमजान में खुद निगरानी करांगा हालात ही हां तो देखिया कोई नहीं अच्छा कितने भी करते हैं ਤੁਸਾਂ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮਹਿੰਗਾਈ ਤੇ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਿੱਥੇ ਜੇ ਅੱਛਾ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹੋ ਜੀ ਆਵਾਮ ਹੋ ਜਾ ਹੁਕਮਰਾਨ ਤੇ ਜਿੱਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮਹਿੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਕਰ ਲਓ ਆਵਾਮ ਨੇ ਖਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਆਵਾਮ ਖਾਣ ਰਹੀ ਹੈ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਭੁੱਖਾ ਮਰਦਾ ਵਹਾਓ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਜੇ ਲੋਕ ਚੀਨੀ ਦਾ ਬਿੱਲਾਂ ਦਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਰੋਲਾ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਪੀ ਗੰਦਾਮਾ ਜਿ ਲਗਾ ਲੈਣੀ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਰੋਲਾ ਹੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਤੇ ਬਿਜਲੀ ਨਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ ਤਾਂ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ ਅੱਛਾ ਆ ਤਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਵਕਤ ਲਿਆਓ ਦੀਵੇ ਬਾਲੋ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ ਤੇ ਤੇਲ ਸਸਤਾ ਮਹਿੰਗਾ ਦੀਵੇ ਮਹਿੰਗੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਦੀਵੇ ਮਹਿੰਗੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਆਪੀ ਬਣਾਈ ਆ ਉਹ ਆਟੇ ਦੇ ਬਣਾ ਲਵੋ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਿੱਥੇ ਜੇ ਕੋਈ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨਹੀਂ ਹਾਂਜੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਯਾਰ ਹਕੂਮਤ ਚ ਖੁਸ਼ ਆ ਅਈ ਉਹਦੀ ਹਕੂਮਤ ਨਹੀਂ ਹਰ ਹਕੂਮਤ ਚ ਖੁਸ਼ ਆ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਹਰ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਕਿਹੇ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਸਸਤੀ ਆ ਵੇਖੋ ਨਾ 100 ਰੁਪਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਰੇਟ ਕਿਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਨੇ ਕੋਈ ਹੁਕਮਰਾਨ ਨਹੀਂ 100 ਰੁਪਏ ਦੁਆਣਾ ਬਸ इमरान खान साहब ने कैसे कि रमजान में महंगाई थी मैं खुद निगरानी करांगा हाँ जी हालात कैसे चल रहे ने भाई भाजी कोई निगरानी नगरूनी नहीं कोई मसला नहीं सही है कोई महंगाई नहीं घटी बस एक चोर बाजारी चल रही है कोई गल नहीं कोई बात नहीं जेड़ा आंदा खा के चला जाता कोई नहीं साढ़े पाकिस्तान के इमरान खान साहब भी खा रहे हैं हाँ जी इमरान साहब भी बेच ही खा रहे हैं कोई नहीं जी इस टाइम कोई महंगाई मंगाई देखो आते हैं कि ऐ करेंगे चीनी काम करेंगे आटा करेंगे कोई चीज़ नहीं ਕਿੰਨੇ 65 ਰੁਪਏ ਮਿਲਦੇ ਰਹੀ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਰੇ 85 ਰੁਪਏ 90 ਰੁਪਏ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਸਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਟੈਡੀ ਸਟੋਰ ਵਾਲੇ ਖਾਲੀ 70 ਰੁਪਏ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੋ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਪਿਆ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਨਿਗਰਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਠੀਕ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਭਾਜੀ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੇ ਚਾਂਦ ਗਾੜੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਆ ठीक है कोई गल नहीं कोई बात नहीं साहब थोड़े सामने ही कमाई अगे नालों बेहतर नहीं थोड़ी हुई है हालात बेहतर नहीं हुए नहीं भाई सब खराब ने इस टाइम दो तीन बच्चे ने इस टाइम बहुत ज्यादा मुश्किल है टाइम गुजारना पिछली हुकूमत बेहतर हाँ जी इस तो पिछली बेहतर ही भाई ये इस तरह वेखिए तो कोई नहीं है हाँ जी नून लीग इस तो बेहतर ही इस तरह महंगाई नहीं है पेट्रोल वेखो हर शायद वेखो महंगाई कि गरीब आवाम किराया जोड़ा वो नहीं दे सकती कि उसे करे बंदा हालात मुश्किल हो गए ना हाँ जी बहुत ज़्यादा मुश्किल इस रमज़ान में इमरान खान साहब महंगाई की खुद निगरानी कर रहे हैं वो दिन फर्क है हालात कोई फर्क नहीं अच्छा जनाब कोई फर्क नहीं अच्छा जो जो मजदूर अगे कम कर खा रहे वो ये चीज़ा महंगी ही नहीं महंगी ही नहीं कोई मतलब ना महंगाई हुई है ना कोई फर्क नहीं पाया महंगाई वही जा रही है माड़ा बंदा मरता जा रहा है अमीर अमीर हो जा रहा गरीब गरीब हो जा रहा इमरान खान साहब निगरानी के बावजूद कोई कख भी नहीं करता है तुसी की चाहते हो कि इस हुकूमत को 5 साल पूरे करने चाहिए इनू मैं कहना कि सुबह ला देना चाहिए अच्छा तो किन लिया चाहिए जी पहली हुकूमत ही हो जानी चाहिए नवाज शरीफ आनी चाहिए नवाज शरीफ का तो घर गिराने की कहने के घर वह गिरा देना नजायज़ घर वो जो खाता ही ना मैं तुम्हें दसना वा तो लोगों भी खवा अच्छा ठीक है गरीब बंद का भी ख्याल रखता है जे इन्हें नवा बंदा इन कोई किसी गल का कोई पता नहीं इन्हें बस खाने का पता खा रहे खा रहे हैं।
ये नजायज हुकूमत आई है पैसे दे के हुकूमत अगे आई गई है सीटा देखो नहीं पूरिया के पैसे दे के तोड़िया तोड़े दे के फिर अगे आया है जहांगीर तरीन इन्हें अगे लाया ही देन जाता ही ये थानू भी पता ही है जहांगीर तरीन तो हम केस चलते तो इस गल केस जो हुकूमत जो जाएगी ना इमरान खान अंदर होगा ये थानू मैं दस चाहगा जहांगीर तरीन नहीं इमरान इत्रीज टीचिंग अस्पताल माहिर प्रोफेसर डॉक्टर्स की जेरे निगरानी दिल की एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी भाई तो सब कुछ कर रहे हैं महंगाई कोई भी नहीं है सिर्फ असा लोगों ने की खुद आप महंगाई कोई नहीं हुक्मराना की तरफ कोई नहीं है नहीं नहीं इमरान खान की तरफ कोई शिकायत नहीं है लोगों ने कि इमरान खान की नवाज शरीफ के दौरे बेहतर से बिल्कुल गलत कह रहे हैं अच्छा हाँ जी इमरान खान जैसा बंदा जेड़ा ना जिन्या भी हुकूमत की है पाकिस्तान के कोई बंदा नहीं आया अच्छा जिडा कुछ है वह बंदा इस बंद ने साढ़े मुल्क अगर लैके जाना है इंशाअल्लाह पिछलिया ने खराब किया हाँ जी अच्छा जो मौजूदा हालात लाहौर मामला सारे हुए हैं ये खान साहब की मकबूलीयत वधी है कि घटी है ये बारे मैं कुछ नहीं कह सकता क्योंकि मैं इल्म नहीं है इस बारे में हाँ जी बहुत शुक्रिया अच्छा इमरान खान साहब ने वादा किया कि इस रमजान में मैं निगरानी कराँगा महंगाई की ताकि गरीबों को रिलीफ मिले जी इमरान खान साहब जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं अच्छा। लेकिन वो अभी तक फेल नज़र आ रहे हैं अच्छा। नेक्स्ट हम उम्मीद कर रहे हैं कि वो आवाम के लिए अच्छा करेंगे अगले रमज़ान में देखो हर बंदे की जो कोशिश तो होती है ठीक है उम्मीद तो करते हैं उम्मीद पे दुनिया कायम है तो उनकी कोशिशें क्यों नहीं कामयाब कोई अपोजिशन वाले नहीं होने दे रहे या कौन नहीं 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 अपोजिशन वाले नहीं होने दे रहे इमरान खान जो है वो न्यू वज़ीर आज़म है इसलिए जो नया बंदा आता है वो उसको सेट होने में टाइम तो लगता है ना ढाई साल जी ढाई साल हो गए हैं तो जो बाकी घूमते आई हैं उन्होंने भी किसी ने 25 साल किसी ने 30 साल गुजारे हैं इमरान खान का भी दो ढाई साल हुए हैं तो उम्मीद है कि वो अच्छा करेंगे मुल्क क्या लगता है कब तक समझ जाएंगे उम्मीद है कि वो नेक्स्ट इलेक्शन तक समझ जाएंगे हाँ जी 2023 के इलेक्शन तक समझ जाएंगे हाँ जी उम्मीद है कि वो समझ जाएंगे उस वक्त हुकूमत तो चली जाएगी हुकूमत तो चली जाएगी लेकिन वो जो आवाम है वो कुछ लोग इमरान खान के साथ हैं और कुछ लोग जो नवाज शरीफ के साथ हैं उम्मीद की जा रही है कि हुकूमत यहाँ तो इसी की आएगी इमरान खान की या नवाज शरीफ की आएगी जरदारी साहब की आएगी नहीं जरदारी साहब की कोई चांसेस नहीं है जी नहीं उनके इन दोनों के चांसेस हैं अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम अच्छा खान साहब ने इमरान खान साहब ने इस दफ़ा कहा कि इस रमज़ान मैं खुद निगरानी कराँगा महंगाई की तो कोई निगरानी के नाल फर्क है आवाम में देखो जी आवाम कुछ बीमारी की वजह तो परेशान है अच्छा बाकी रेट तो बहुत जरा ना मंडिया अगे पिछे की जिमें की चीज़ है मुल है बाकी अलहमदुल्ला जरा तब्दीली की गल करते हैं अपने लोग तो कोशिश करते मने ना मने उन्होंने मर्जी की गल खान साहब की कोशिशों के उत्ते हाँ मतलब कोशिश कर रहे हैं ठीक है बाकी अल्लाह पेश क्यों नहीं फिर चल रही उन्होंने भाजी अगले अमले की बात है ना अगला अमला हूँ की पे करता हूँ वो बेचारा पिंडी बैठा सलामत बैठा डसके की पता की पे बढ़ता है महंगाई काबू पा रहे ने इंशाल्लाह जो करे तीन साल खान साहब कैसे गुजरे ने पिछलिया की निस्बत अगर नून लीग नू पीपल्स पार्टी देखा जाए तो अगर देखा जाए तो बात तो सिर्फ ये भाजी जेड़ा आया बद तो बद ही अच्छा तो खान साहब ने कोशिशा तो कीतिया ने ना कि होइए लेकिन उन्होंने कोशिशा तो पानी ही फिरता गया पानी कौन फिर फिरता नून लीग फेरती है पीपल्स पार्टी बिलावल या मरियम नवाज असि आवाम ही फिर छे एक दूजे के खिलाफ गल कर करके अच्छा आवाम और इतने के नवाज शरीफ आता पे या बेनती रही भी बेचारी जनता जुकार होगा ठीक है ये असि आवाम ही एक दूजे चिक्कर सुट के कम ला हटते हैं नवाज शरीफ आया तुने आह किया इमरान खान आया तुने आह किया बुलावा लाया साड़ी पहुँच उन्होंने तो कह को नहीं गल करी उन्हें
गल मेरी समझ जेड़ा भी है दुआ करो साडे मुल्क वास्ते पाकिस्तान वास्ते चंगा है अल्लाह साडे पाकिस्तान बीमारी तो बचाए। इतने देखो हर चीज़ सस्ती है हूँ जोड़ा माड़ा बंदा अवे करी जाए कि इतने महंगाई बड़ी है तो खरबूजा दवाना हर चीज़ सस्ती है हालांकि मैं सारा दिन इतने मंडी के बेच रहा वहाँ तो बिल्कुल हर चीज़ सस्ती है। सब तो वड्डा मसला इतने सिर्फ है रोड का, रोड जोड़ा बहुत खराब है तो मेरी यही अपील जी एम एन ने चाहिए नशीन साहबा ने क्या रोड का कोई हल चलो अपोजिशन ने तो फिर जिते ने तो कोई हल तो कर हाड़ी वाम ने जो उन्होंने जो इंतखाब किया तो फिर करवाण उन्होंने कोई हुकूमत मल्ली साहब बिल्कुल अही उन्होंने सपोर्ट की है जी मल्ली साहब न जित दिया तो जरूर रोड बनना ही बिल्कुल बनना ही हूँ जो डस्के की वाम ने उन्होंने इंतखाब किया सईदा नशीन साहब तो कोलों बनवा के देन हुकूमत नहीं बनवा शेर जो आते हैं उन्होंने गाढ़े डस्का तो इतना रोड बनवा के देन बिल्कुल होर महंगाई है तो बहुत ज़्यादा नहीं है सस्ता बाजार लाया आटा बिलकुल मिलता पे कोई लैना नहीं जिवें अगे लैना चला के मिलता पे और नवाज शरीफ के दौर भी मिलता रहा लैना चला के सारे बिलकुल जिदा का रमजान आया कोई लैना चला के किसी आटा नहीं मिलता पे ना चीनी मिलती है वाम इस टाइम अगे नालों बेहतर ने हालात यानी पहला फिर भी खराब हूँ जिदन का रमजान है कुछ ठीक लेकिन नून लीग वाले अपोजिशन से बड़ा कह रही कि इमरान खान ने लोगों का जीना अपोजिशन ने तो फिर कहना ही कहना कि कुछ नहीं लभदा पा उन्होंने काम है सू तो इमरान खान से यकीन है तो इंशाला तब्दीली लिया रहे तो लिया जरूर अपनी पूरी कोशिश कर दे कोई मुल्क का पैसा नहीं खादा जा रहा आवाम से ही लग रहा है। इमरान इत्रीज टीचिंग अस्पताल माहिर प्रोफेसर डॉक्टर्स की जेरे निगरानी दिल की एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी परमानेंट पीसमेकर ग्राफ स्टडी और दिल के बाईपास ऑपरेशन शुरू कर दिए गए हैं। सेहत इंसाफ कार्ड वाले तमाम अफराद भी दिल के अमराज का इलाज मुफ्त करवा सकते हैं। इमरान इत्रीज टीचिंग अस्पताल 2 किलोमीटर डस्का रोड सियालकोट।